We thought that let's start a folk, and the extension from that was why not do a folk and a fusion festival. So as NESCO, we have decided that we will be representing folk and fusion festival, and we'll be taking this forward year on year and grow it in a very big way. So the name came at a later stage that what do we connect folk to, and the connection of folk was paddy fields, mati. So wo sab leke we just named it as paddy fields. What a beautiful thought! Paddy Field Music Festival इस weekend आप जा सकते हैं, देख सकते हैं 15 और 16 तारीख को. और अब मैं आमंत्रित करना चाहूँगा उनको जो कि संचालन करेंगे, एंकर करेंगे इस पूरे. मैं बहुत अच्छा हूँ सर, चाहेंगे कि आप भी एक बार कुछ कहें, संबोधन करें. जी हाँ, Paddy Fields मतलब जो है चावल के खेत. वहाँ पे जो हवाएं चलती हैं ना, वो पूरे हिंदुस्तान से हवाएं आती हैं. कहाँ से आती हैं, किसको मालूम है. लेकिन जो लोक संगीत जो है, फोक म्यूजिक जो है, उसका जो फ्यूजन है इन हवाओं से बनता है. तो जो आप 15-16 तारीख को ये जो प्रोग्राम देखेंगे, नेस्को ने जो एक नया इनिशिएटिव शुरू किया है, जो पॉप म्यूजिक, जो बॉलीवुड म्यूजिक का जो की जो शुरुआत है, वो फोक और फ्यूजन म्यूजिक से हुई है. इसकी आपको एक बहुत ही ज़बरदस्त झलक मिलेगी 15 तारीख और 16 तारीख. सम ऑफ द बेस्ट सिंगर्स आर गोइंग टू बी सिंगिंग फॉर यू. सो वेलकम टू पैडी फील्ड्स. 15th एंड 16th दिस वीकेंड एट बॉम्बे एग्जीबिशन सेंटर. और अब आमंत्रित करना चाहूंगा मैं अपने कलाकारों को जो जिनको आप देख सकेंगे परफॉर्म करते हुए. तो सबसे पहले आमंत्रित करूंगा कॉलोनियल का. वी विल मेक अप फॉर बोथ हरियाणा एंड साइज. साइज मैटर्स, मेक अप फॉर. तो नमस्ते एंड थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग. क्या कहना चाहिए. हाँ, हरिहरन और मैं, हमारा एक बैंड है बहुत पहले से, कॉलोनियल कजन्स. तो वही म्यूजिक हम पेश करेंगे एंड आई थिंक वी आर ऑल गोइंग टू हैव अ ब्लास्ट. और वी आर लुकिंग फॉरवर्ड बिकॉज पैडी फील्ड्स एक ऐसा फेस्टिवल है जो पहले हुआ नहीं है. एंड नेस्को जो प्रमोट कर रहा है, आई थिंक इट्स रियली ग्रेट थिंग कि अलग टाइप की म्यूजिक की फेस्टिवल भी हो, कि ऑडियंस को सब टाइप की म्यूजिक सुनने के एक चांस मिले और कुछ मतलब जैसे उनको सुनना है वैसे सुन सकते हैं. तो आई थिंक इट्स अ ग्रेट ऑप्शन. मैं इसको थोड़ा ऐड करता हूँ अभिषेक जी आपसे कहने से पहले, कि हरिहरन जी और लेजली जी जो हैं, दे आर लाइक ब्रदर्स. फिर भी अपने आप को कॉलोनियल कजन्स कहते हैं, लेकिन असली बात तो ये है कि फ्यूजन म्यूजिक के ये तो बाप है भाई. बिल्कुल, जोरदार तालियां कॉलोनियल कजन्स के लिए. और अब मैं इनवाइट करना चाहूंगा ध्रुव वॉयज यानी ध्रुव खानेकर और कल्पना पटवारी को. और साथ में है पपोन, जोरदार ताली पपोन के लिए. लास्ट बट नॉट द लीस्ट, सलीम सुलेमान. I want to congratulate NESCO and
the turnkey team for putting this fantastic initiative together. I think there is a dearth of, firstly, good venues in this city. And itna acha aur bada aur khoobsurat venue is city mein nahi hai, and this is the first time they're doing it. So we should all lend our fullest support to them. I think the initiative itself is fantastic because it's raw talent and quality music that's coming to the fore. There's so much of incredible talent from all over the country that you're going to be seeing on these 2 days. And just a few of them are actually right here. And there's so many more artists that you're going to be watching. So I want to extend my congratulations to the whole team for putting this together. As far as what we are going to be doing with Dhruv Voyage, the set is going to be, the music is actually, it's very high energy, and it's going to be a lot of fun because I'm taking songs from my album and Coke Studio and that I did last year, and we're kind of going to be turning it on its head and having fun with it. You could sort of say we're kind of attempting a remix, a live remix on stage with it. So it's going to be high energy and with some incredible singing with Kalpana, and there is Illustrate, who's a young rapper from New York, and he's also going to be part of the band. And there's a saxophonist from Armenia. So it's kind of a cross-pollination of different cultures, not only from India, but from across the globe as well. Namaskar. Paddy Fields actually जो दो words हैं मेरे लिए वो बहुत मुझे बहुत अच्छा ये लगा कि exactly मुझे मेरे बचपन में मैं पैदा होती हूँ आसाम के एक छोटे से गांव में बरपेटा एक district है और वहाँ अभी भी याद है जब गर्मियों की छुट्टी होती थी गांव जाते थे और जो हिंदी में क्या बोलते हैं उसको जो माद होता है कादा होता है खेती में और उस पे अंदर जाना और धान की जब खेती होती है ना उससे पहले उसको रोपा जाता है छोटे छोटे पौधे होते हैं रोपनी बोलते हैं इनफैक्ट रोपनी के भी गीत है हमारे लोक संगीत में और वहाँ जाके उसको रोपना और पैडी फील्ड्स अचानक मुझे वहाँ तक ले गए मेरे बचपन तक और तो उस नाम से जाहिर सी बात है संगीत में क्या क्या होने वाला है और जहाँ तक मेरी बात है थ्रू ड्रू वॉइस मैं अलग अलग भाषा को एक्सप्लोर कर रही हूँ एक्चुअली एंड 30 भाषा में मैं अब तक गा चुकी हूँ और मुझे पसंद है अलग अलग भाषा में बोलियों में गाना Of course, मैं आसाम से हूँ एसमीज भोजपुरी भोजपुरी के बारे में मैं जरूर बोलना चाहूँगी और बहुत ही बंगाली ऑल्सो एंड सो एक साथ भाषा साहित्य को मेरे लिए वो भाषा साहित्य की एक यात्रा है और मैं चिंतित हूँ आजकल हमारे जो नेक्स्ट जनरेशन हमारे बच्चे किस भाषा में सोचते हैं आजकल मैं ये इसलिए लगी हूँ किस भाषा में हम सोच रहे हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे लिए इंग्लिश इज अ ग्लोबल लैंग्वेज ऑफकोर्स वो है बट हम किस भाषा में सोचते हैं वो ही एक्चुअली कायम रखेगा मेरी रूट्स मतलब बच्चों तक है कि नहीं पहुंचे कि नहीं वो इम्पोर्टेंट है तो आगे अगर इस बारे में सोचा जाए भाषा साहित्य को लेकर